सो हेलो एंड वेलकम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइस, आज हम पीसी बिल्ड करने वाले अंडर 30,000 और गेमिंग पीसी बिल्ड होगा। तो फ्रेंड्स, सारे कंपोनेंट मैं जो बताऊंगा वो होने वाले हैं AMD के। और इसमें हम जो बताएंगे उसमें 8 GB की रैम होगी और 1 TB के हार्ड डिस्क हम यूज़ करने वाले हैं। और जो मदरबोर्ड में बताऊंगा वो NVMe टाइप का होगा, जिसमें आप NVMe SSD लगा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, पहले कंपोनेंट की बात करें तो वो आता है हमारा प्रोसेसर, जो हमने लिया है AMD Ryzen 3 3200G वाला, जिसमें Radeon Vega 8 ग्राफिक्स आपको मिलते हैं और इसमें आपको अलग से ग्राफिक्स कार्ड लगाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। तो फ्रेंड, इसकी प्राइस आती है 8448 रुपीज़ के अराउंड, जो कि बहुत अच्छा है इसमें। और अगले कंपोनेंट की बात करें हम, जो कि हमारा मदरबोर्ड में हमने लिया है MSI 8320 MA Pro MX AM4 सॉकेट वाला। सभी के नाम मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से जाके चेक करेंगे ना। और ये NVMe टाइप का मदरबोर्ड है। NVMe SSD इसमें सपोर्ट होती है। प्राइस हम बात करें इसकी तो 4165,000। और दूसरे हम बात करें अगर हमारी SSD की, तो इसमें हमने लिया है WD ग्रीन NVMe टाइप की SSD, जो कि 240 GB की है। प्राइस इसकी अराउंड है 3200 रुपीज़ की। तो नीचे नाम है, अमेजोन पे जाके चेकआउट करना। और फिर बात करें हम हमारे रैम में हमने लिया है कॉर्सर की वेगानेक्स NPX DDR4 8 GB की रैम, और प्राइस इसकी है 3200 रुपीज़ की। तो अगले कंपोनेंट की बात करें वो हमारी आती है हार्ड डिस्क में हमने लिया है सीगेट न्यू बाराकूडा की SD 1000D M010 1 TB की हार्ड डिस्क है, जिसकी प्राइस है 3499 रुपीज़। और अगले कंपोनेंट की बात करें हमारा जो है कैबिनेट में इसमें लिया है क्रिप्टोनिक्स X310B मिड टावर ATX कैबिनेट है, USB 3.0 के साथ। आप चाहे तो अपने मन से या अपने PC के मुख के हिसाब से कोई सा भी कैबिनेट ले सकते हैं, अमेजोन पे बहुत सारे मिल जाते हैं। इसकी प्राइस है 1900 रुपीज़ पे, आप अपने मर्जी से जो चाहो। तो फ्रेंड, आखिरी कंपोनेंट की बात करें जो आता है हमारा पावर सप्लाई में हमने लिया है 450 वाट का कॉर्सर CP 9020 170 UK वाला पावर सप्लाई, जिसकी प्राइस है 2856 रुपीज़। तो यही है। टोटल पीसी बिल की बात करें तो इसमें आ जाता है 27,000 के अराउंड। और अगर आप इसमें कैबिनेट दूसरा लेते हैं या फिर अगर आप रैम अलग से 8 GB की और लगाते तो 30,000 रुपीज़ में आपको बहुत बढ़िया गेमिंग पीसी बिल्ड हो जाएगा। तो फ्रेंड, बस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, और हो सके तो चैनल पे नए होते हैं चैनल सब्सक्राइब कर लेना। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक में बाय।